वलीद भाई किधर जा रहे हो आप? अदर से उड़ना है। आए वो क्या हुआ ऐसे? प्याज चुका पई है। यकीन है मोटरसाइकिल पेट्रोल 100 रुपये नहीं खाता बेबी वहाँ सही आना था 50 रुपये ना बहुत ज़्यादा रिकॉर्ड पहुँची गया। डेढ़ दो बाबा इधर बंदा आराम से घर पहुंची। हाँ वली साहब हमको खड्डों में लेके जा रहे हैं और अगर इन्होंने कोई पुट्ठा काम किया तो मैं रामी को बताऊंगा। इधर कुत्ते भी पै जाते होते हैं। आए वो अल्लाह अकबर। अल्लाह अकबर। वली साहब की डिस्क ब्रेक हैं और मेरी डम ब्रेक हैं। आए वाए वलीद हम इटली जा रहे हैं। देखो भाई ये भाई इनलीगल तरीके से जा रहे हैं। वो सामने इटली की पहाड़ियाँ नजर आ रही। घर आ गए इधर बंद कर देते हैं।